क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकियां क्यों आती हैं? क्योंकि हमें बचपन से यही बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तो उसकी वजह से हमें हिचकियां आती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। हिचकी आने की असल वजह ये नहीं है। दरअसल हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक मसल्स होती है जिससे डायफ्राम कहते हैं। इसका काम होता है कि लंग्स को हवा भरने के लिए जगह देना, यानी कि उसकी मदद करना। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाना निगल लेते हैं, यानी कि ठूस लेते हैं, तो उसकी वजह से हमारा पेट फूल जाता है और फिर यही फूला हुआ पेट हमारे डायफ्राम पर दबाव डालता है, जिसकी वजह से हमें हिचकी आना शुरू हो जाती हैं। लेकिन हाँ, वैसे तुझे याद कौन करेगा बे जो तुझे हिचकी आएंगी?